एक शादी के प्रोग्राम में आए हुए हैं जो कि ये जेपी लॉन में यहाँ जो है कि आज दिनांक 11/7/2024 को और लगभग 2 बजे से बारिश हो रही है और हम भी यहाँ उपस्थित हैं और आप लोगों को यहाँ का जो है दृश्य दिखा रहे हैं। देखिए इतनी तेज़ बारिश हो रही है लगभग 2 बजे से और यहाँ शादी का प्रोग्राम चल रहा है। पानी